तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आप ये सिरप देख रहे हैं, इसका रिज़ल्ट कफ़ के मामले में बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। कैसी भी खांसी हो, किसी भी तरह की खांसी हो, आपकी सूखी खांसी, कफ़ आ रहा हो, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है, बहुत अच्छा वर्क करती है। इसमें आप फ़ॉर्मूला देख सकते हैं, इसका ट्रिफोलेडाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड कोडिन फॉस्फेट कफ़ सिरप है और ये शुगर फ्री है। सबसे अच्छी बात ये है कि ये शुगर फ्री सिरप है और इसकी एमआरपी आप देखोगे तो एमआरपी खास ज़्यादा नहीं है। अच्छा ब्रांड लोगे तो थोड़ा महंगा भी पड़ता है। 134 इसका प्राइस है। आप ले सकते हैं किसी भी फार्मेसी से। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।